अपराजिता के पुष्प का क्या महत्व है। देखिए, अपराजिता का जो पुष्प है ये भगवान विष्णु और शनि देव जी को बड़ा प्रिय है, ये चढ़ाया जाता है। शनि की पीड़ा किसी को सता रही है तो अपराजिता का पुष्प चढ़ाए, उसे शनि की 7.5 शनि के दोषों से जल्दी से मुक्ति मिल जाती है। और भगवान नारायण को चढ़ाया जाए तो घर में सुख शांति संपन्नता समृद्धि बढ़ती है। अपराजिता के वो कभी पराजित नहीं